वेल सो वॉइस अप गाइज वेपीएम व्लॉग्स बैक हियर एंड इस वाली वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ आरसी एयरप्लेन शो विद ड्रोन शॉट्स जो कि हुआ था मुंबई में फर्स्ट टाइम ऑन 12th of March। एंड मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा अपने फ्रेंड जेनरल मेहता को जिन्होंने मेरे को सारी क्लिप्स दी इस इवेंट की। एंड उनका एक इंस्टाग्राम पेज भी है बाय द नेम ऑफ DJI प्रोडक्ट्स इंडिया। एंड वहाँ पे वो सेल करते हैं मेनली DJI के ड्रोन्स एंड रिपेयर भी करते हैं। बेस्ट आपको देते हैं प्राइस ड्रोन्स के ऊपर। मैंने भी अपना ड्रोन वहीं से लिया था। एंड मुझे भी इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, आपको मेरी इंस्टाग्राम आईडी स्क्रीन पे दिख रही होगी। तो चलिए ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं। Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Until I broke the rules, my life destroyed. A life destroyed. My mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away, superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your तो कैसे लगी आपको आरसी एयरप्लेन शो की वीडियो मुझे बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल YPM व्लॉग्स को। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय।